चार कमाल की बॉटल जिन्हें मैंने अच्छा? सिर्फ 50 रुपए से लेकर 1500 रुपए तक खरीदा है, जिसमें 1500 रुपए वाली बॉटल तो 1500 काफी रुपए। हेवी है और इसमें जैसे हाँ, ही होगा ही। बैटरीज डाल के बटन दबाते हैं तो ये सुसु हैं? करके पानी सुसु पिलाती कर है। रहा है। और ये पानी हाँ, तो मैं ये- कभी नहीं पीऊंगा। और अरे 500 मैं भी नहीं रुपए में पीने आती वाला। है एस्ट्रोनॉट बॉटल, जिसका अच्छा। पेट खोल के यहाँ छोटा सा कप मिलता है और पेट ओके। खोल के यहाँ से चुल्लू भर पानी आता है। अरे और इतना 250 पानी से रुपए क्या में होगा आती है भाई? ये फुसफुस बॉटल, 250 रुपया। जिसका ट्रिगर दबाते ही ये पानी का अच्छा, ये स्प्रे गर्मी मारती में है। काम और आ इसकी सकता बिल्ड है। क्वालिटी भी अच्छी है। हाँ, और होगा ही 50 है। रुपए में आती है डंबल बॉटल, जिसमें पानी भरो और बॉडी बनाओ। तो ऐसे ही अरे मजेदार पानी भर गैजेट्स के के लिए बॉडी की बना सब्सक्राइब टू पिएंगे ना।